हाँ ठीक हो गया ये अभी कुछ हम्म। नहीं बस थोड़ा जिस यहाँ पे अंदर से अच्छा, थोड़ा हल्का सा हो रही है। और अब हेडेक भी ठीक है पूरी तरह हाँ से ना? हेडेक अभी ठीक ठीक हो है, गया नीचे रखो सिर, दोनों हाथ नीचे रखो, रिलैक्स, छोड़ दो बॉडी को। अब आपका लेग लेंथ भी बिल्कुल बराबर आ गया, मतलब जो पैर ऊपर नीचे रख रहा था ना थोड़ा थोड़ा, वो अब बिल्कुल बराबर आ गया। ठीक है, इसकी तरफ, इधर की तरफ, मेरी तरफ टर्न कर लो, इधर की तरफ। इधर की तरफ ऐसे। जी, हाथ को ऐसे रखो, बस ऐसे होल्ड कर लो हैंड्स को ऐसे, नीचे वाले पैर को सीधा कर दो। हाँ, हल्का छोड़ना है बॉडी को, बिल्कुल लूज छोड़ना बॉडी को। एक लंबा सांस, बहुत बढ़िया, फिर एक लंबा सांस, उधर की तरफ घूम जाओ। में तो कोई दर्द रहता ही नहीं है, नहीं कमर में दर्द नहीं है। है ना? गर्दन में ही रहता था और हेडेक होता था। हेडेक होता था खाली ठीक है, सर पे। पकड़ो। हम्म, बिल्कुल बॉडी को लाइट छोड़ना, सांस लो एक लंबा, छोड़ दो, फिर एक लंबा सांस, छोड़ दो, पकड़ के रखो, पकड़ के रखो। हाँ, बिल्कुल लूज छोड़ो बॉडी को, ब्रीद इन, आउट, उल्टा लेट जाओ, तो बिल्कुल एक लंबा सांस ले लो, छोड़ो, छोड़ दो। ये वाला पेन ठीक है ना? हाँ जी। यहाँ दर्द है अभी हल्का हल्का? नहीं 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 यहाँ नहीं पे? यहाँ पे नहीं है दर्द। यहाँ भी नहीं है अब, वेरी गुड। लंबा सांस, छोड़ो, बहुत बढ़िया, नीचे रखो, एक लंबा सांस, छोड़ो, एक लंबा सांस, छोड़ो, हल्का छोड़ना बॉडी को, गर्दन बीच में रखो। हम्म, सांस लो, छोड़ो, सांस लो, छोड़ो, लंबा सांस, छोड़ दो, लंबा सांस। ज़्यादा दर्द यहीं था है ना? नहीं हाँ इस जगह था ना? यहीं पर था और हाँ, यहाँ यही यहाँ था ना, बस ठीक है। अभी वैसे तो काफ़ी लाइट हो गया है, एक और एडजस्टमेंट दे दी आज तो, बहुत बढ़िया। रखो ऐसे रखो, रिलैक्स, छोड़ो, लूज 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 लूज। सीधा लेट जाओ, लूज, लूज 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 लूज। अयो बिल्कुल रिलैक्स छोड़ दो, रिलैक्स। हाँ, साइड टर्न, लंबा सांस, छोड़ो, बिल्कुल हल्का। हाँ, हाथ रख लो पेट पे, लो, छोड़ो, सांस लो, रिलैक्स छोड़ दो, बिल्कुल लूज, ढीला छोड़ो, लूज छोड़ो। ऐसे रख लो पीछे गर्दन के नीचे, इसको, सिर्फ इसको ही, ठीक है? हल्का छोड़ना है बॉडी को, ऐसे रखो, बिल्कुल रिलैक्स छोड़ दो, एक लंबा सांस, बहुत बढ़िया। सेम उधर की तरफ कर लो, उस हाथ को सीधा रखो, इसको मोड़ के इधर रख लो, ठीक है? रिलैक्स छोड़ दो बॉडी को, ब्रीद इन, बहुत बढ़िया। दोनों हाथों को ऐसे क्रॉस कर दो और ऐसे फिंगर्स को भी इंटरलॉक कर दो, ठीक है? एल्बो क्लोज कर दो, ऐसे लूज छोड़ना, पैर बीच में रखो, बिल्कुल बिल्कुल हल्का,
बहुत बढ़िया, बढ़िया। खड़े हो, इधर खड़े हो। आपको अपर बॉडी मेरे ऊपर लीन करना, लेग्स वहीं छोड़ना है ना, लेग का वजन मेरे ऊपर नहीं डालना। क्रॉस करो दोनों फिंगर्स को, ऐसे क्रॉस करो। हाँ, एल्बो क्लोज कर दो, लीन करो, पैर वहीं छोड़ दो, बस हो गया। नीचे रखो, कमर कमर नीचे रखो, बस ठीक है। नीचे कर लो, हाथ यहाँ रख लो, रिलैक्स। मुझे दे दो हाथ दोनों। एक लंबा सांस ले लो, छोड़ो, सांस लो, छोड़ो। ऐसा खिंचा पूरा है, पूरा खिंच गया ना, वेरी गुड। ये हमारे पास में नेपाल से आए हैं और इनका काफ़ी प्रॉब्लम था। एक बार इनसे खुद ही देख रहे थे क्या प्रॉब्लम थी, और बताइए अभी कैसा लग रहा है। मेरे को प्रॉब्लम थी पहले से ना, सर में बहुत दर्द और ये गर्दन में दर्द बहुत था ज़्यादा, और बाद में एकदम से यहाँ तक दर्द होता था। जब मैं यहाँ आई तो मुझे एक दिन तक तो ऐसे लगा था ठीक नहीं होगा, फिर दूसरा दिन से मुझे थोड़ा ठीक होने लगा। तो आज 4-5 दिन के बाद मुझे बहुत काफ़ी ठीक हो गया। तो ये आप ये फिर दूसरा मैं ट्रीटमेंट लिया है आज आपने, तो आप कितना इम्प्रूवमेंट लग रहा है अपने अंदर? मुझे बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे कितना आके। इम्प्रूवमेंट लग रहा है अभी? 70-80% इम्प्रूवमेंट है? मुझे 80% ठीक लग रहा है। ठीक है, अभी एक ट्रीटमेंट के लिए और बुलाएंगे, ठीक है, वो भी 15 दिन बाद। 15 दिन के बाद। थैंक यू।